اسلام علیکم ناظرین، غبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ ٹی آر ایس حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کے لیے جد و جہد کر رہی ہے، نائب وزیراعلی محمد محمود علی کا اسمبلی میں خطاب۔ اسمبلی اجلاس میں مجلسی اراکین اسمبلی نے غریب خاندانوں کو ڈبل بیڈ روم، پرائمری ہیلتھ سینٹرز اور غیر ضروری ٹرافک چالانات کو بند کرنے کے سلسلے میں کی نمائندگی۔ چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ اور پرانا شہر میں مختلف ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے نائب وزیراعلی نے مجلسی اراکین اسمبلی بشمول اکبر الدین اویسی کے ہمراہ کیا دورہ۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے نام پلی پولیس اسٹیشن کا کیا اچانک معائنہ، علاقے کے روڈی شیڈ سے متعلق مقامی مکینوں سے تفصیلات حاصل کی۔ نلہ کنٹا پولیس نے خفل شکنی کی واردات میں ملوث 43 سالہ ملزم کو کیا گرفتار، 25 تولے طلائی زیورات کے علاوہ نقد رقم بھی کی گئی برآمد۔ آر ٹی اے عہدیداروں کی جانب سے خانگی بسوں کے دستاویزات کی گئی تنخی، مناسب دستاویزات نہ ہونے پر 30 خانگی بس مالکین کے خلاف کی گئی کاروائی۔ اب خبریں تفصیل سے۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس میں مطالبات اظہار پر مباحث کا جواب دیتے ہوئے نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کے سلسلے میں سنجیدگی کے ساتھ جد و جہد کر رہی ہے اور مسلسل 14 روز سے پارلیمنٹ میں ٹی آر ایس اراکین پارلیمنٹ اس سلسلے میں مطالبہ کرتے ہوئے پارلیمنٹ کی کاروائی چلنے نہیں دے رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ وزیراعلی کے چندرشیکھر راؤ نے اقلیتوں کے لیے 2000 کروڑ روپیے بجٹ مختص کرتے ہوئے ملک بھر میں ایک نئی تاریخ رقم کی ہے۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس میں مطالبات اظہار پر مباحث کا جواب دیتے ہوئے نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کے سلسلے میں جد و جہد کر رہی ہے اور اس سلسلے میں اسمبلی اور کونسل میں قرارداد منظور کرتے ہوئے مرکز کو روانہ کی گئی، جبکہ گزشتہ 14 روز سے پارلیمنٹ میں ٹی آر ایس اراکین پارلیمنٹ تحفظات کا مطالبہ کرتے ہوئے پارلیمنٹ کی کاروائی کو چلنے نہیں دے رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ وزیراعلی کے چندرشیکھر راؤ نے اقلیتوں کے لیے 2000 کروڑ روپے بجٹ مختص کرتے ہوئے ملک بھر میں ایک نئی تاریخ رقم کی ہے، جبکہ 1994 میں اقلیتوں کے لیے صرف 1 کروڑ بجٹ مختص تھا۔ نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے بتایا کہ وزیراعلی کے چندرشیکھر راؤ نے ریاست میں دیگر طبقات کی ترقی کے ساتھ ساتھ اقلیتوں کی ترقی کو بھی ممکن بنایا ہے، جبکہ سابق میں مسلمانوں کی زبان اور ان کی ترقی کو روکا گیا تھا، تاہم وزیراعلی نے اردو زبان کو ریاست کی دوسری سرکاری زبان کا درجہ دیا ہے۔ جناب جی وینکٹ راؤ صاحب، جناب ویریشم گورو صاحب، ویریشم صاحب، جناب پی انجیا کمار، اجے کمار صاحب، جناب پربھاکر صاحب، جناب کے کرشنا صاحب، جناب بٹھل ریڈی صاحب، جناب سمن راجیہ صاحب، جناب یادگیر متی ریڈی یادگیر ریڈی صاحب، جناب بی مہندر ریڈی صاحب، ادھیکشا بہت سے لوگوں نے اپنے بجٹ کا اور ہمارے کام کا ویلکم کیا، ادھیکشا ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، جعفر حسین صاحب کا بھی جو ہمارا تلنگانہ بننے کے بعد خاص طور سے ہمارے آنیبل سی ایم صاحب نے جو مائنارٹی کے لیے بجٹ رکھا ہے ادھیکشا، اور ان کے لیے ڈیولپمنٹ کے لیے جو اسکیم لائے جا رہے ہیں ادھیکشا، وہ قابل تعریف ہے۔ آج ہندوستان میں کسی اسٹیٹ میں ہماری اسٹیٹ کا طرح بجٹ نہیں ہے ادھیکشا، سارے اسٹیٹ کے لوگ جب ہمارے اسٹیٹ میں آتے ہیں تو سب سے پہلے بات پوچھتے ہیں کہ آپ کی اسٹیٹ کی آمدنی اتنی ہے کیا جو اتنا بجٹ سبھی بھائیوں کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ ہمارے سی ایم صاحب نے تلنگانہ بننے کے بعد خاص طور سے مائنارٹی بجٹ کے اندر کافی دن بدن اضافہ کرتے جا رہے ہیں ادھیکشا، ایک زمانہ پہلے 1994 میں
सिर्फ 1 करोड़ से बजट स्टार्ट हुआ था रक्षा, और आज 2000 करोड़ तक पहुंच गया। मामूली बात नहीं, 2000 करोड़। हमारे हिंदुस्तान में कई एक स्टेट है जहां पर माइनॉरिटी का पॉपुलेशन हमसे बहुत ज्यादा है, और उसके बाद भी हमारा 25% बजट वहां पर नहीं है। यहां पर सीएम साहब यही चाहते हैं कि दूसरी कौमों की तरह मुसलमान कम्युनिटी भी अच्छी तरह तरक्की करे। हमारे सीएम साहब का सबसे बड़ा कारनामा है अध्यक्ष कि उन्होंने मुसलमानों को इससे पहले कभी भी कोई हुकूमत, चाहे वो कांग्रेस हो, तेलुगु देशम हो, कभी उनकी तालीम और उनकी जबान पर तवज्जो नहीं दी। सीएम साहब ने मुसलमानों की तालीम पर सबसे ज्यादा तवज्जो दी, और खासतौर से तेलंगाना स्टेट में 204 रेजिडेंशियल स्कूल कायम किए गए, जो मैं समझता हूँ गिनीज बुक में भी नाम आना चाहिए, क्योंकि कहीं भी हिंदुस्तान के अलावा दूसरे कंट्रीज में भी इतनी तेजी से इतने दिनों में इतने रेजिडेंशियल कायम नहीं किए गए, जिसके लिए 735 का करोड़ हिस्सा रखा गया अध्यक्ष, 735 करोड़ से बहुत अच्छा बजट अध्यक्ष, उसके लिए हम सीएम साहब का दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करते हैं। स्कॉलरशिप का बजट भी हमारे लिए 248 करोड़ है हमारे अध्यक्ष, और स्कॉलरशिप ऑफ माइनॉरिटी स्टूडेंट MTF के लिए 100 करोड़ रुपए रखे गए, ट्रेनिंग और एम्प्लॉयमेंट के लिए 15 करोड़ हमारे जाफर हुसैन साहब ने खासतौर से 2 डिस्ट्रिक्ट का नाम लिया था अध्यक्ष, महबूब नगर और निजामाबाद में स्किल डेवलपमेंट के लिए तवज्जो दी जाए। डेफिनेट तमाम डिस्ट्रिक्टों में स्किल डेवलपमेंट पर जरूर तवज्जो दी जाएगी, और रिजर्वेशन पर भी कहा के 12% रिजर्वेशन पर हमारी गवर्नमेंट और हमारे सीएम साहब ये रिजर्वेशन के लिए बहुत सीरियस है अध्यक्ष। सीएम साहब ने इसके लिए जितनी कोशिश की है उसकी मिसाल नहीं मिल सकती। काउंसिल और असेंबली में 20 बिल पास किया गया, गवर्नर साहब से अप्रूवल करवाते प्राइम मिनिस्टर साहब भेजा गया, और आज हमारे MP पार्लियामेंट में भी धरना दे रहे रजिस्ट्रेशन के लिए। रजिस्ट्रेशन का जो कमिटमेंट है उसे जरूर पूरा किया जाएगा अध्यक्ष। और सुन्नम राजा साहब ने कहा था कि रेजिडेंशियल स्कूल वहां पर जगह ना होने की वजह से रेजिडेंशियल स्कूल कायम नहीं किया जा सकता, अगर जगह मिल जाएगी तो जरूर वहां पर रेजिडेंशियल कायम किया जाएगा, क्योंकि वो जो चाहते हैं वहां से 15-20 किलोमीटर दूर रेजिडेंशियल स्कूल है। तेलंगाना असेंबली में वक्फे सिफर के दौरान मजलिसी रुकन असेंबली अहमद बलाला ने हयात नगर रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट तिगलगुड़ा के 250 झोपड़ियों में मुखीम अफराद और दीगर मुकामात में झोपड़ियों में रहने वाले अफराद को डबल बेडरूम फराहम करने के लिए नुमाइंदगी की, जबकि एक और मजलिसी रुकन असेंबली मोहम्मद मौजम खान ने शहर हैदराबाद में प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स कायम करने के लिए नुमाइंदगी की। इसके अलावा मजलिसी रुकन असेंबली कौसर मोहिद्दीन ने ट्रैफिक पुलिस की जानिब से मनमाने चालानात के सिलसिले को बंद करने के लिए नुमाइंदगी की। 20 फीट की रोड डाली गई, मुंगनूर के अंदर 350 घना बनकर रेडी है। बड़ी मुश्किल से RDO रेवेन्यू डिपार्टमेंट वाले और हम मिलकर ये तिगलगुड़ा के झोपड़िया वालों को मंजूर राजी कराए कि ये लोग वहां से शिफ्ट हो जाए, तो वहां पर मुंगनूर के अंदर हयात नगर मंडल रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो 350 मकानात खाली है उसका थोड़ा GHMC रिपेयर करने का है। अगर वो रिपेयर कर दिए तो इमीडिएट वो झोपड़ियों को वहां पर शिफ्ट कर सकते और वहां पर रोड फॉर्म कर सकते, और वो रोड फॉर्म करने से मलकपेट के अंदर नलगुंडा चौरस्ते के पास जो ट्रैफिक का मसला है वो एक हद तक कम हो सकता है। तो मेरी आपके जरिए गुजारिश है कि ये कहा जाए, और मिधानी बस स्टॉप के पास 250-200 के करीब झोपड़ियां हैं, वो झोपड़ियों को भी हटाकर उनको भी किसी और जगह के ऊपर अगर से घरा दिए जाए, 2 BHK में दिए जाए या बल्लागुड़े में दिए जाए, या 350 में से भी 150 घर 100 घर के ऊपर बसते वो घरों के अंदर भी उनको अकोमोडेट किया जा सकता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट इश्यू है, वो झोपड़ियां वाले वहां पर एकदम बदतरीन हाल के अंदर रह रहे हैं स्पीकर साहब। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि इसके ऊपर जल्द से जल्द कार्रवाई कर GHMC और रेवेन्यू डिपार्टमेंट को बोलकर ये झोपड़ियां वालों को वहां मुंतकिल कराए, वहां घरा बनकर रेडी है, यही आपसे कहना चाहूंगा। शुक्रिया। गौरव शासन सभ्य नोट अध्यक्ष परशील कहना चाह रहा हूं, हैदराबाद शहर में मेडिकल प्राइमरी हेल्थ यूनिट्स डालना ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है सर, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर स्लम बस्तियां हैं, गरीब बस्तियां हैं, गरीब लोग रहते हैं। मेडिकल सर्वे के ज़रिए, मेडिकल सर्वे भी है हैदराबाद शहर का, जहां पर भी स्लम इलाके हैं वहां पर काफ़ी बीमारियां हो रहे हैं। आज हुकूमत की जिम्मेदारी है कि हर बस्ती के अंदर, गरीब बस्ती के अंदर एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर डालना चाहिए। MIM पार्टी ऑलरेडी हेल्थ मिनिस्टर और मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर और कमिश्नर हेल्थ से
रिप्रेजेंटेशन करे और सारे सिटी के एमएलएस भी जाके रिप्रेजेंटेशन करे कि अपने अपने कॉन्शियंसिस के अंदर एक एक प्राइमरी हेल्थ डालना चाहिए। इससे काफ़ी सहूलत होती है, बीमारियां जो आ रहे हैं उस बीमारियां दूर होते हैं। शुक्रिया। और ट्रैफिक पुलिस का जो जुल्म होता जा रहा है, कोई बगैर इत्तला के बगैर बोले के जहाँ पर भी शहर के अंदर यू टर्न जो करते हैं उसको बगैर इत्तला के बंद किया जा रहा है, उसी तरह से और ट्रैफिक के जो जवान और ट्रैफिक के इंस्पेक्टर्स चार चार आठ आठ का ग्रुप बनकर कॉलेज को जाने वाले बच्चों को और जो हॉस्पिटल को जाने वाले लेडीज़ के ऑटोस को हो या टू व्हीलर्स को रोककर उनके चालाना और ख़ास तौर से जो लेडीज़ को बता रहे कि ट्रैफिक वालों को कि हम हॉस्पिटल को जा रहे हैं, हमारे हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट का टाइम, मगर उसके बाद भी गाड़ियों को सीज किया जा रहा है और हज़ार दो हज़ार रुपये ऐसा फाइन करके कई गाड़ियों को ऑटोस को सीज किया जा रहा है। ये आपके जरिए हुकूमत को बताना चाहता हूँ। गौरव सभ्यु एमएम सभ्युपी नोट अध्यक्ष తప్పకుండా పరిష్కారం చేయడానికి ఓమిసర దృష్టి తీసుకోవడం అధ్యక్ష चारमीनार पहदल राहरू प्रोजेक्ट और मुख्तलिफ तामीराती कामों का जायजा लेने के लिए नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली और मजलिसी अराकीन असम्बली अकबरुद्दीन ओवैसी, सैयद अहमद पाशा खादरी और अहमद बलाला के अलावा दीगर बल्दी अहदेदारों ने चारमीनार, लाड़ बाजार, जिल्लू खाना, महबूब चौक और गुलजार हाउस का दौरा किया। अलावाजी दारुशफा में वाक़ ओल्ड जी एच एम सी ऑफिस में अहदेदारों के साथ एक इजलास भी मुनक़िद किया गया। बाद अज़ां सालार जंग म्यूज़ियम से मुतसिल ब्रिज की तामीर से मुतालिक भी मस्कुरा इलाके का दौरा करते हुए जायजा लिया गया। नायब वज़ीरे आला ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पुराने शहर की तरक्की और पुराने शहर में ब्रिजेस की तामीर के सिलसिले में यह जायजा लिया गया है। खास तौर से पुराने शहर में फुटपाथ पर कारोबार करने वाले बहुत से लोग, उनको बेदखल करने से उनका रोज़गार ख़त्म होता है, क्योंकि इंसान का रोज़गार सबसे अहम चीज़ है। उसके लिए सालार जंग के सामने, सालार जंग म्यूज़ियम के सामने बहुत बड़े बड़े ब्रिजेस डालकर वहाँ पर तमाम जो फुटपाथ के कारोबार करने वाले डब्बे, जिसके छोटे छोटे डब्बे, उसे डेवलप करने वहाँ लगाने का ये गौर किया गया है। और पार्किंग लॉट भी ओल्ड सिटी के अंदर दो तीन बनाने के बारे में डिस्कशन आया है। और ख़ासतौर से जो पुराना बल्दी ऑफिस था दारुशफा के अंदर, उसको बहुत बड़ा पार्किंग लॉट बनाया जाएगा, ताकि सालार जंग म्यूजियम पे जो लोग आते हैं हमारे पास थोड़ा देखने के लिए, उनको पार्किंग नहीं होने की वजह से कई बार वो ट्रैफिक जाम हो रही। सालार जंग म्यूजियम के सामने नदी में दो तीन बड़े बड़े ब्रिज बनाकर वहाँ पर छोटे जो कारोबार करने वाले पुराने शहरों को वहाँ पर रहने के लिए जगह दी जाएगी। और ख़ासतौर से चारमीनार का पेडेस्टल, चारमीनार जो है सारे हिंदुस्तान में, सारी दुनिया में मशहूर है और तेलंगाना स्टेट वाहिद है जो अपने लोगों के अंदर चार मीनार को रखा है। इससे पहले चार मीनार की कोई अहमियत नहीं देते थे। डेफिनेट गोल्ड सिटी नहीं बल्कि गोल्ड सिटी बिल्डिंग का मतलब हेरिटेज से जो भी जैसा ये टावर है, यहाँ का क्लॉक टावर चौक की घड़ियाल, मुर्गी चौक की घड़ियाल है और ये क्लॉक टावर भी जो है बहुत ज़बरदस्त है हेरिटेज का। लोग पेडेस्टल बना रहे हैं ताकि यहाँ पर भी लोग आकर टूरिस्ट आए और यहाँ पर टूरिज़्म के लिए एक जो हमारा हैदराबाद की एक पुरानी तारीख है उसका मार्केट भी कायम किया जाएगा जो एंटिक मार्केट के नाम से। और जितने लोग हिंदुस्तान से या फॉरेन से आते हैं वो लोग ज़रूर लाड़ बाज़ार में आके चूड़ियाँ खरीदते हैं और यहाँ पे हेरिटेज का सामान खरीदते हैं। तो उसके लिए भी हमारे अकबरुद्दीन साहब ने बहुत बड़ा प्लान पेश किया। डेफिनेट हुकूमत यही चाहती है और हमारे आनेबल सीएम साहब यही चाहते हैं कि जो पुराने शहर की तारीख है उसको बरकरार रखा जाए। जिस तरह इस्तंबुल सिटी आज सारे लोग, दुनिया के लोग जाते हैं इस्तंबुल सिटी देखते हैं, इसी तरह हमारा पुराना शहर भी इस्तंबुल सिटी की तरह डेवलप करेंगे और इसे बहुत जल्द काम शुरू किया जाएगा। और ये हिस्ट्री रहेगी कि क्योंकि हमारे साथ कभी भी 57 साल में कोई भी पुराने शहर की तरफ नज़र नहीं डाला, पुराने शहर को डेवलप करने के बारे में नहीं सोचा और पुराने शहर में ज़रूर हमारे आनेबल सीएम साहब इसको एक इस्तंबुल की तरह एक अच्छी सिटी बनाना चाहते हैं और हिस्टोरिकल सिटी बनाना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर टूरिस्ट आकर यहाँ कारोबार में भी इजाफा होगा और बहुत से लोग, हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं, तो उन लोगों को अच्छी तरीके से यहाँ पर सहूलतें जो पहुँचाना चाहिए खिलवत पैलेस है उसके अतराफ़ में जो सहूलतें होना पूरे मुहैया की। मंडी से जरूर रोड को डाइवर्ट किया जा रहा है क्योंकि वहाँ ट्रैफिक रहेगी तो डेवलपमेंट नहीं आएगा। आप कहीं भी जाइए, अमृतसर में जाइए, गोल्डन टेम्पल, उसके अतराफ में आपको तकरीबन बड़ा हिस्सा खाली देखिए। हर जगह ऐसा है जहाँ पर भी हिस्टोरिकल बिल्डिंग आती है वहाँ पर टूरिस्ट आते हैं, तो टूरिज़्म को डेवलप करना हुकूमत का फ़र्ज़ है। और ये हमारे लिए ओल्ड सिटी के अंदर ख़ासतौर से जो चारमीनार है उसको, उसकी हिफाजत भी करना चाहिए कि जितने बसेस वहाँ से जा रहे थे
उसके लिए आगे फ्यूचर में उससे खतरा था, इसीलिए उसे पेडेस्टल बनाया गया, इसको बहुत ज्यादा मेंटेन किया जाएगा। इधर तो नहीं करेंगे, यहाँ के तक ये जितने लोगों के डब्बे वब्बे बने हुए इसको पार्क के अलावा इसको यहाँ पर जो सामने वो भी हेरिटेज बोल के काफी जमाने से बिल्डिंग रुकी हुई थी, पर वहाँ पर दो तीन फ्लोर बनाएंगे अच्छी तरीके से। वो बता रहे थे कि जब यहाँ बिल्डिंग बन सकती है तो वहाँ क्यों नहीं बनती। इन लोगों को पूरी जगह अलाट करते हुए इसको एक साफ सुथरा माहौल बनाया के अतराफ जो का माहौल है। अभी देखिए आप अशोक अशोका ट्री से उठा दिया गया है, फौरन झाड़े निकालेंगे वहाँ से, पार्क को अच्छा डेवलप करेंगे। अतराफ से जो जो डब्बे बने हुए उन लोगों को भी उसमें जगह के बनने के बाद वहाँ अलाट करते हुए इसको अच्छा टूरिज्म स्पॉट बना उसको भी करेंगे, खासतौर से आप सब बताएं। और मेट्रो के लिए भी खासतौर से मेट्रो में फलकनुमा में बहुत बड़ा स्टेशन बनेगा, वो वहाँ से सीधा एयरपोर्ट जाएगा। और जो पुराने शहर में मेट्रो बहुत जल्द काम शुरू होने वाला है, कल आनेबल सीएम साहब ने भी बाबा तरीके से उन लोगों को हिदायत दी ऑफिसर्स को, पूरा एक बार सर्वे करते हुए मंडी से वो अजाखाने जहरा से शुरू होगा, वहाँ से होते हुए मंडी में लालम मंडी से सीधा होते हुए लाल दरवाजे से कोटले होते होते हुए आगे जाकर चानू फलकुमा तक जाएगा, और फलकुमा में बहुत बड़ा स्टेशन रहेगा, वहाँ से एयरपोर्ट तक भी जाने की सहूलत रहेगी। ये सब जब कुछ तो कुछ करने के लिए किसी को साफ सुथरा करना पड़ता है, मगर हमारी हुकूमत का मकसद ये नहीं है कि क्योंकि रोजगार सबसे अहम चीज़। में पहले आपके प्रेस में बात करने से पहले सबसे बोला कि इंसान का सबसे पहली चीज़ पेट है, वो पेट पर कोई नहीं मार सकते। यहाँ के कायदीन भी अकबरुद्दीन अवैसी साहब भी इस पर काफ़ी डिस्कस कर रहे हैं, उन तमाम लोगों को कहीं ना कहीं हम जगह अच्छी अलाट करते हुए ताकि लोग आकर देखिए हर जगह एक मार्केट होता है, फ्रूट खरीदने जाते हैं, कपड़े खरीदने जाते हैं, सोना खरीदने जैसा वैसा फ्रूट का भी एक अच्छा ओल्ड सिटी में मार्केट बनाएंगे ताकि वो लोग वहाँ के खरीद के लोग, क्योंकि हर जगह अक्सर वो फ्रूट के मार्केट होते हैं, दवाखानों के खरीद होते हैं, वहाँ कोशिश करेंगे कि मरीजों को भी फल मिल सके और कहीं ना कहीं खरीद के एरिया में जगह देखते हुए फ्रूट वेंडर्स को वहाँ पर ज़रूर बस। तेलंगाना असम्बली के बजट इजलास में वक्फ़े सवालात के दौरान रुकन असम्बली मोहम्मद मौजम खान और दीगर अराकीन असम्बली के पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए वजीर बल्दी नज़्म नक़्स के टी रामा राव ने बताया कि ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से 1,000 करोड़ के जो बॉन्ड्स वसूल किए गए हैं वो सिर्फ हैदराबाद की तरक्की और हैदराबाद की शाहराओं की तामीर के लिए खर्च किए जाएंगे। मजलिसी रुकन असम्बली मोहम्मद मौजम खान ने बहादुरपुरा हल्के असम्बली की शहरों के तामीरी काम के लिए नुमाइंदगी की। तेलंगाना असेंबली के बजट इजलास में वक्फे सवालात के दौरान मजलिसी रुकन असेंबली मोहम्मद मौजम खान और टीआरएस अराकीन असेंबली के अलावा बीजेपी और तेलुगुदेशम अराकीन असेंबली के पूछे गए सवालात का जवाब देते हुए वजीर बल्दी नज़्म नक़्स के टी रामा राव ने बताया कि ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से 1,000 करोड़ रुपये के जो बॉन्ड्स वसूल किए गए हैं वो सिर्फ हैदराबाद की तरक्की और हैदराबाद की शाहराओं की तामीर के लिए खर्च किए जाएंगे। उन्होंने बताया कि बहादुरपुरा हलके के शाहराओं की तामीर के लिए 63 करोड़ रुपये खर्च किए जाएंगे। इसके अलावा ओवेसी हॉस्पिटल की सड़क जोबली हिज शेखपेट एलबी नगर और रेती बौली जंक्शन के अलावा आराम घर और दीगर शाहराओं के तामीर काम पाए तकमील किए जाएंगे। क़ाबिल अज़ीम मजलिसी रुकन असेंबली मोहम्मद मौजम खान ने पुराना शहर बिलखसूस बहादुरपुरा हल्के असेंबली में इंजन बौलीता वट्टेपल्ली और बहादुरपुरा ता किशनबाग की शाहराओं के तामीरी काम करने के लिए नुमाइंदगी की। अलावा मैं आपके ज़रिए मिनिस्टर साहब से ये भी कहना चाह रहा हूँ कि पुराने शहर में भी कई मेन रोड्स हैं, जैसा मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर इंजनपल्ली टू वट्टेपल्ली रोड है, बहादुरपुरा चौरस्ते से लेके किशनबाग की रोड है, और पुराने शहर में जो मेन रोड्स है ख़ास तौर से उस रोड्स का भी ख्याल रखिए आप। ऑलरेडी कंसल्ट MLA जितने भी अपने अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी के प्रपोजल्स दिए हुए हैं, आप वो सारी चीज़ों को गौर करते हुए इमीडिएटली इस प्रोग्राम के तहत वो भी रोड्स लीजिए आप। थैंक यू मिनिस्टर। कॉन्स्टिट्यूंसी में मौजूद साहब आपका भी थोड़ा बहादुरपुर में कवर हो जाता है इसमें, बट हम पूरी तरह से कमिटेड हैं, ना सिर्फ मेन रोड बल्कि सारे रोड्स हैदराबाद में, और हर एक पैसा इसमें से 1,000 करोड़ में से हर एक पैसा पूरे के पूरे SRDP में और रोड डेवलपमेंट में गवर्नमेंट लगाएगी, ये पैसा कहीं और डाइवर्ट नहीं करेंगे, मैं वादा करता हूँ।
وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے اسمبلی میں بیان دیتے ہوئے کہا کہ حکومت تاڑی یعنی سیندی نکالنے والے افراد کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت تاڑی طبقے کے لیے ایکس گریشیا کی رقم کو 2 لاکھ سے 5 لاکھ کرنے اور 5 لاکھ کا بیمہ فراہم کرنے کے علاوہ ان کو دیے جانے والے وظائف میں اضافہ کرنے کے ساتھ ساتھ ایک بھون تعمیر کرنے کے لیے 5 ایکڑ اراضی فراہم کرنے کا بھی انہوں نے اعلان کیا۔ కాలు గీసే సమయంలో చెట్టుపై నుంచి పడి మరణించినా లేదా శాశ్వత అంగవైకల్యం పొందిన గీత కార్మికులకు పరిహారం చెల్లించడంలో గత ప్రభుత్వం తీవ్ర జాప్యం చేసింది. తెలంగాణ ఏర్పడే నాటికి ఉన్నటువంటి 3 ఏళ్ల బకాయిలు మొత్తం 6.38 కోట్ల రూపాయలను మేము అధికారంలోకి రాగానే వెంటనే ఏకకాలంలో చెల్లించాము. అంతేకాకుండా అప్పటిదాకా అరకొరగా ఇస్తున్న పరిహారాన్ని మానవీయ దృక్పథంతో పెంచాం. గతంలో చెట్టుపై నుంచి పడి మరణించిన వారికి 2 లక్షలు, అంగవైకల్యం పాలైన వారికి 50,000 మాత్రమే ఇచ్చేవారు. తెలంగాణ ప్రభుత్వం ప్రమాదవశాత్తు మరణించిన శాశ్వత అంగవైకల్యం పొందిన గీత కార్మికులకు ఇచ్చే పరిహారాన్ని 5 లక్షల రూపాయలకు పెంచింది. ఈరోజు మీ అందరి సమక్షంలో గౌడ కులస్తుల సంక్షేమం కోసం ప్రభుత్వం తీసుకున్న మరికొన్ని మానవీయ నిర్ణయాలను ప్రకటిస్తున్నాను. గీత కార్మికులకు ఇచ్చే పెన్షన్ను 200 నుంచి 1,000 రూపాయలకు పెంచాం. ఇప్పటి వరకు కళ్ళు గీత సొసైటీ సభ్యులకు మాత్రమే పెన్షన్ లభిస్తున్నది. ఇక నుంచి టీఎఫ్టీ అంటే టాడీ ఫర్ టాపర్ సార్, టీఎఫ్టీ కార్మికులకు కూడా పెన్షన్ ఇవ్వాలని ప్రభుత్వం నిర్ణయం తీసుకున్నది. ఈ నిర్ణయం వల్ల రాష్ట్రంలోని 30,000 గౌడ కుటుంబాలకు ఆసరా లభిస్తుంది. టీఎఫ్టీ నుంచి టీసీఎస్లోకి మారాలని దరఖాస్తు చేసుకున్న వారికి 10 రోజుల్లో బదలాయింపు జరపాలని అధికారులను ఆదేశించాం. సొసైటీ వారికి లైసెన్సుల రెన్యువల్ గడువును 5 సంవత్సరాల నుంచి 10 సంవత్సరాలకు పెంచుతున్నాం. తెలంగాణకు హరితహారం కార్యక్రమంలో భాగంగా ఈత ఖర్జూర మొక్కలను పెద్ద ఎత్తున నాటే కార్యక్రమం చేపట్టాం. ఇప్పటికే రాష్ట్ర వ్యాప్తంగా 1,70,00,000 మొక్కలు నాటాం. مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے تلنگانہ اسمبلی میں مطالبات اظہار پر بات کرتے ہوئے معذورین کے وظیفے کو 1,500 سے بڑھا کر 3,000 روپے کرنے اور سرکاری دواخانوں کی حالت کو بہتر بنانے کے علاوہ عثمانیہ دواخانے کی تاریخی عمارت کو برقرار رکھتے ہوئے اس سے متصل اراضی پر نئی عمارت تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے 1,200 کروڑ سے 2,000 کروڑ روپے بجٹ مختص کرنے اور شادی مبارک اسکیم کی رقم کو 1,00,000 روپے کرنے کا خیر مقدم کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ سے اظہار تشکر کیا۔ مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے تلنگانہ اسمبلی میں مطالبات اظہار پر بات کرتے ہوئے معذورین کے وظیفے کو 1,500 روپے سے بڑھا کر 3,000 روپے کرنے کے علاوہ سرکاری دواخانوں کی حالت کو اب بہتر بنانے اور عثمانیہ دواخانے کی تاریخی عمارت کو برقرار رکھتے ہوئے اس سے متصل اراضی پر نئی عمارت تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ آسرا اسکیم کے تحت 42 لاکھ افراد کو وظیفہ تو فراہم کیا جا رہا ہے لیکن اس میں تاخیر کی وجہ سے ضعیف العمر معذورین اور غریبوں کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ انہوں نے ڈبل بیڈروم مکانات کی فراہمی میں ناکامی پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اب تک صرف 1% ہی ڈبل بیڈروم مکانات فراہم کیے گئے ہیں۔ مجلسی رکن اسمبلی نے مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے 1,200 کروڑ روپے میں اضافہ کرتے ہوئے اسے 2,000 کروڑ روپے کا بجٹ فراہم کرنے اور شادی مبارک اسکیم کی رقم کو 75,000 سے بڑھا کر 1,00,000 روپے کرنے کا خیر مقدم کیا۔ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آسرا پینشن اسکیم بہت اچھی ہے جس میں 42 لاکھ پیپلز کا فائدہ ہو رہا ہے، مگر اس اسکیم کے اندر جو پرابلم آ رہے ہیں وہ پرابلم یہ ہے کہ ڈیلے پینشن لوگوں کو مل رہا ہے۔ اس کے اندر حکومت کو توجہ دینا چاہیے اور یہ پینشن ٹائم پہ مل گئے جیسا اس پہ دھیان دینا چاہیے۔ اگر آپ ہاؤسنگ کے اوپر بات کرتے ہیں تو ہاؤسنگ کے اندر تلنگانہ کے انڈر 26.31 لاکھ فیملیز جو تلنگانہ اسٹیٹ کا
समग्र कुटुंब सर्वे तेलंगाना स्टेट में हुआ था, उसमें यह बताया गया है कि 26,31,000 फैमिलीज को इस घरों की जरूरत है, जिसमें 2,70,263 डबल बेडरूम हाउसेज जो है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज 2015-16 और 17-18 के अंदर हुकूमत ने बनाने का फैसला किया है, जिसके अंदर 1,49,696 यानी 55% ये टेंडर हुआ है, जिसमें 75,150 28% हाउसेज वर्क स्टार्ट हुआ है, जिसके अंदर साहब 3051 यानी 3051 अगर आप देखते हैं तो नियरली 1% हाउस कंप्लीट हुए हैं पूरे स्टेट के अंदर, और 42,360 हाउसेज अभी फाइनलाइज होने के लिए है सर। और एक चीज, अगर आप डिमांड्स की बुक अगर देखते हैं, चेक करते हैं, तो पेज 10 में ये कहा गया है कि 2016-17 के अंदर टारगेट था 1,20,325 हाउसेस हम अचीव करेंगे, मगर हम अचीव क्या किए सर, 1,426 यानी 1% हमने अचीव किया 2017-18, टारगेट है हमारा 1,98,621 सर, और हमने अचीव कर रहे 9,522 यानी 4.7%, नियरली 2016-17 के अंदर 99% और 2017-18 के अंदर 95% हाउसिंग पेंडिंग है सर। ये हाउसेस को जल्द से जल्द हम सैंक्शन करना जरूरी है। जैसा आप जीएचएमसी लिमिट के अंदर आ जाइए सर, हर साल 1,00,000 यानी 1,00,000 घर बनाने का हुकूमत ने वादा किया था। अगर आप नोटिफाइड स्लम देखते हैं सर जीएचएमसी के अंदर, 1,472 नोटिफाइड स्लम है सर, जिसमें 22.87 लाख पीपल रहते हैं सर, जिसमें हम अगर देखते हैं तो वहां पे स्लम के अंदर जो लोग रहते हैं उनको हमको घर प्रोवाइड करना इसीलिए जरूरी है, ये लोग स्लम में रहते हैं, जिसके अंदर आज अगर हम कंप्लीटेड घर अगर देखते हैं तो सिर्फ 176 पूरे साल के अंदर हुआ है सब, जबकि टोटल घर बनना चाहिए 1,00,000, मगर 1,00,000 की जगह हमने कितना बनाया सर, 176 घरों को कंप्लीट किया है सर। तो और कॉरपोरेशन के अंदर कंस्ट्रक्शन की हमारे को जो जरूरत है सर 90,000 से ज्यादा है सर, ये 90,000 के लिए 69 लोकेशन ऑलरेडी आइडेंटिफाई हुए सर, जिसमें वेकेंट लैंड अवेलेबल भी है, और अनदर 10,000 यूनिट के लिए जो रीडेवलपमेंट स्कीम है, यानी कोई सलम के अंदर लोगों से घर लेके उनको वापस घर बनाने के देने की जो स्कीम है, वो 40 सलम ऑलरेडी हुए हैं सर, मगर आज अगर ऑल टुगेदर देखते हैं तो जीएचएमसी के अंदर आप 59,520 यूनिट्स का जो 88 लोकेशन पे है, जिसका टेंडर हुआ है और वो टेंडर स्टार्ट हुआ है सर, तो मैं आपके जरिए से हुकूमत को यह कहना चाहता हूं, अभी तक जो घरें बने हैं सर वो घर 176 बने हैं, जबकि 600 घर ये दिवाली तक हैंडओवर करने की बात हुई थी सर, जिसके अंदर मंसूराबाद, अरकुला, नाचारम बस्ती और लंबाड़ा टांडा नाचारम के अंदर 600 घर तो इमीडिएट देंगे बोले थे सर, मगर 176 घर सिर्फ लंबाड़ा टांडा के अंदर अलॉट हुआ है सर। तो मैं आपके जरिए से हुकूमत को ये कहना चाहता हूं, जितना जल्दी हो सके ये घर बनाइए, क्योंकि ये जो हाउसिंग स्कीम थी सर, ये स्कीम के अंदर 2 साल पहले जो जीएचएमसी का कॉरपोरेशन इलेक्शन हुआ था सर, उस इलेक्शन के अंदर टीआरएस गवर्नमेंट ने यह कहा था कि हम हर एक को डबल बेडरूम हाउसिंग देंगे, ये हाउसिंग के जरिए हमने यहां पर जीएचएमसी के अंदर टीआरएस को 99 कॉर्पोरेटर जीत के आने का मौका मिला है। आज ये पब्लिक इंतजार कर रही है सर कि ये फिर वापस अब इलेक्शन आ रहा है, ये लोग ये सोच रहे हैं कि ये 2 साल गुजर गए मगर अभी तक हमारा घर का कुछ नहीं हुआ, तो मैं हुकूमत से ये कहना चाहता हूं सर कि आप जल्द से जल्द घर बना के
जो आप भरोसा दिलाए हैं वो भरोसे के ऊपर आप जल्द से जल्द घर बनाकर दीजिए सर, क्योंकि आज पब्लिक इंतजार कर रही है ये डबल बेडरूम के लिए। हमारे यहाँ भी हमारी पार्टी के अंदर भी काफी लोग आते हैं और यही कहते हैं कि आप हुकूमत को तवज्जो दिला के तमाम एमएलए कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर जल्द से जल्द घर बनाने की कोशिश करिए ताकि वो गरीबों को घर मिल सके। जैसा आज जो हमारे पास रिजर्वेशन के अंदर यही हुकूमत ने इसी हाउस के अंदर 16 अप्रैल को एक रेजोल्यूशन लेकर भिजाया था जिसमें शेड्यूल कास्ट का कॉन्स्टिट्यूशन में 15.4% था पॉपुलेशन के हिसाब से, आप इसको अनाउंस किया था और 16 अप्रैल को आपने भिजाया था। मैं हुकूमत को मुबारकबादी देना चाहता हूं कि बेशक आपने बहुत अच्छा काम किया था, मगर ये जो एससी एसटी बैकवर्ड क्लास मुस्लिम्स और ये तमाम का जो रिजर्वेशन, जैसा मुसलमानों को 12% रिजर्वेशन का आपने जो वादा किया था उसको भी आप जल्द से जल्द करने की कोशिश करिए, क्योंकि ये मुसलमान का जो 12% रिजर्वेशन है ये आपके मैनिफेस्टो में भी था, इसके लिए भी काफी लोग इंतजार कर रहे हैं और जो भी शेड्यूल कास्ट जो भी शेड्यूल एससी एसटी का भी है उसके ऊपर भी आप ध्यान देने की जरूरत है। आज जो आदिवासी का जो मसला चल रहा है गौड़ से कोया से यरकुला से और दूसरे भी लोग हैं लंबाड़ा से, ये मसले को भी ऑलमोस्ट 62% लोग हैं यहाँ पर, तो उसको भी जल्द से जल्द आपको हल करने का है, क्योंकि आने वाले टाइम के ऊपर लोकसभा और असेंबली इलेक्शन है, ये असेंबली इलेक्शन से पहले आपको इसके ऊपर भी तवज्जो देना है। और जो आपने खास तौर से बीसी एसटी माइनॉरिटीज को अगर आप पूरा देखते हैं तो 91% ये लोग का पॉपुलेशन है एज पर 2011 सेंसस के डाटा के हिसाब से, तो जिसके अंदर हमारे को यही सोचकर इसको रिजर्वेशन को आगे करना है, क्योंकि एमआईएम हमेशा से डिमांड करते आई है, खास तौर से हमारे फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवेसी साहब ने ना सिर्फ डिमांड किया था बल्कि आपने जो बिल पेश किया था रिजर्वेशन का उसकी पूरी पूरी मुकम्मल तायद किए थे हमने। तो मैं आपके जरिए से हुकूमत को यह कहना चाहता हूं कि जैसा गवर्नमेंट सेपरेट कॉर्पोरेशन जो ब्राह्मण्स के लिए रखे थे जिसको 100 करोड़ रुपए का अलोकेशन किए थे आप उसके ऊपर भी तवज्जो देना चाहिए। और एक चीज जो मंदिर के आर्चाकर्स रहते हैं जो टेंपल के उसके अंदर ब्राह्मण्स रहते हैं उनके लिए भी कुछ सेपरेट फंड एलोकेशन करके उनके लिए भी कुछ आपको प्रोवाइड करना इसीलिए जरूरी है, क्योंकि आज हुकूमत ये तमाम तबके को सोच रही है। उसके साथ साथ मैं माइनॉरिटी वेलफेयर के ऊपर ज्यादा इसीलिए आपसे गुफ्तगू नहीं करना चाहता हूं कि माइनॉरिटी वेलफेयर के ऊपर हमारे फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवेसी साहब ने काफी तफसीली गुफ्तगू करा है इसी बजट के अंदर। सिर्फ मैं मेरी जानिब से मेरी पार्टी की जानिब से जनाब केसीआर साहब को मुबारकबादी देना चाहता हूं जिन्होंने शादी मुबारक स्कीम के लिए मजलिस की डिमांड पे 75,000 से 1,16,000 रुपए करके आज ये बता दिए हैं कि ये बेशक तमाम तबके के साथ साथ माइनॉरिटीज के भी दोस्त होने का सबूत दिए हैं। और उसी के साथ साथ मैं इटला राजेंद्र साहब को फाइनेंस मिनिस्टर साहब को भी मुबारकबादी देना चाहता हूं, क्योंकि 1200 करोड़ से जो मुसलमानों का माइनॉरिटीज का जो मुसलमान क्रिश्चियन बुद्धिस्ट सबका जो बजट 2000 करोड़ करे हैं तो मैं समझता हूं कि 60% आपने ये बजट बढ़ा दिया है, क्योंकि 2014 और 15 के अंदर माइनॉरिटीज का बजट था कि वो 1030 करोड़, अब आप हम अगर आते हैं तो आज 2000 करोड़ होने का मतलब यह है कि ऑलमोस्ट डबल हो गया है। ये जो डबल बजट हुआ है इसमें आपका एलोकेशन यही है कि 735 करोड़ तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटीज रेजिडेंशियल स्कूल्स एंड हॉस्टल के लिए, 200 करोड़ आप शादी मुबारक स्कीम के लिए, 248 करोड़ फीस रिइंबर्समेंट के लिए माइनॉरिटीज स्टूडेंट के लिए, 160 करोड़ आपने इकोनॉमिक सपोर्ट फॉर सब्सिडी स्कीम, आप 100 करोड़ पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप और 100 करोड़ फॉर सीएम ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम के लिए माइनॉरिटीज के लिए, और 90 करोड़ मल्टी स्टोरी डेवलपमेंट प्रोग्राम फॉर माइनॉरिटीज
के लिए और 80 करोड़ आपने इमाम और मौजम के लिए जो 5000 मस्जिद के लिए रखा है और आप 66 करोड़ दावत इफ्तार और क्रिश्चियंस के लिए और आप 40 करोड़ उर्दू एकेडमी के लिए रखा है। बेशक ये तमाम बजट आपने जो एलोकेट किया है 25 करोड़ ट्री प्राइम और TSEZ के लिए, 20 करोड़ रुपए कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू बिल्डिंग आप अनिशुल गुरबा के लिए, 50 करोड़ ट्रेनिंग एंड एम्प्लॉयमेंट स्कीम के लिए, तो मैं ये सब तमाम बजट के लिए हुकूमत को मुबारकबादी देना चाहता हूँ। हुकूमत आज ये चाहती है, हुकूमत ये समझ रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि मुसलमान माइनॉरिटीज के साथ साथ सबको देखकर जो लेके चल रही है। और एक बात की भी मैं हुकूमत को मुबारकबादी देना चाहता हूँ और हमारी पार्टी के जानिब से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जो हैदराबाद इस्लामिक कल्चरल के लिए आपने कोकापेट पे 10 एकड़ जमीन जो दिया है, बेशक उसके लिए भी हम आपको मुबारकबादी देते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपने बहुत अच्छा इकदाम उठाया है। चूंकि आज अगर आप देखते हैं तो खास तौर से पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए जो आप कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार ने आज नामपल्ली पुलिस स्टेशन का अचानक दौरा करते हुए पुलिस स्टेशन की कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया। उन्होंने मस्कुरा इलाके में रहने वाले रोडी शीटर फरीद खान के घर जाकर उसके चाल चलन के ताल्लुक से पड़ोसियों से मालूमात हासिल की। कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो इस तरह के दौरे शहर के हर पुलिस स्टेशन में करेंगे और सरगर्मियों का जायजा लेंगे और मुकामी रोडी शीटर से मुतालिक मालूमात हासिल की जाएंगी। कमिश्नर पुलिस ने रोडी शीटर्स को इंतबाह भी दिया कि वो जरायम का रास्ता तर्क करके एक बेहतर शहरी की जिंदगी बसर करें, तब पुलिस भी उनका ताउन करेगी। अगर वो मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलविस रहेंगे तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बाद अजां कमिश्नर पुलिस ने नामपल्ली पुलिस स्टेशन की नौ तामीर शुदा इमारत का भी जायजा लिया। पर्पस यह है कि यहाँ हर पुलिस स्टेशन में जनरल एक्टिविटीज़ क्या है और ख़ास करके राउडीज एक्टिविटीज़, हर दो तीन दिन में एक दो पुलिस स्टेशन हम विज़िट करेंगे और ख़ास करके यह देखेंगे कि कहाँ राउडी एक्टिविटीज़ का क्या हाल है, कौन कौन से राउडीज़ अंदर हैं, कौन कौन से राउडीज़ बाहर हैं, जो बाहर हैं वो क्या कर रहे हैं, और हमारे तरफ से सभी राउडीज़ का को एक मशवरा कि पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से उनको मदद मिलेगी अगर वो एक आम नागरिक एक कॉमन पब्लिक के ऐसा अपना कुछ नौकरी करें, अपना कुछ रोज़गार करें और एक कॉमन पब्लिक के तरह से सोसाइटी में रहें। अगर वो कोई राउडी एक्टिविटीज़ करेंगे तो उनके तरफ कानून के तरफ से जो कार्रवाई होगी उसके तहत उनको सज़ा भी मिल सकती है। तो अभी आने वाले समय में हर दूसरे या तीसरे दिन इस तरह का सरप्राइज विजिट हम पुलिस स्टेशन में करेंगे। इसका एक ऑब्जेक्टिव यह भी है कि मुझे एक आइडिया होगा पुलिस स्टेशन में कैसा है क्या है, और एक अपॉर्चुनिटी मिलेगा हमारे पुलिस हमारे जो कलीग हैं हमारे जो ऑफिसर्स हैं इंस्पेक्टर्स सब इंस्पेक्टर ऑफिसर्स जितने ऑफिसर्स हैं जो भी ड्यूटी पर हमारे डिपार्टमेंट के कलीग हैं सबसे मिलेंगे। नल्लाकुंडा पुलिस ने एम समुद्रा नामी खातून की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए खुफल शिकनी की वारदात में मुलविस 43 साल आनंद कुमार उर्फ नंदू साकिन गंगा बौली बाग अंबरपेट को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से जुमला 11 लाख रुपये मालियती 25 तोले तिलाई जेवरात और 4,57,000 नकद रकम बरामद कर लिए। नंदू जुमला 20 केसेस में मुलविस बताया गया है। उसके खिलाफ महाकाली नल्लाकुंडा चिक्कड़पल्ली एसआर नगर सरूनगर चेतनियापुरी कोदार पुलिस स्टेशन में भी कई केसेस जेरे दौरा हैं। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार ने इस सिलसिले में मीडिया को तफसीलात बताएं। डे टाइम बर्गलर को अरेस्ट किए, उसका नाम है पोडी सेट्टी आनंद कुमार एलियस नंदू, एज 43 इयर्स, और वो गंगा बौली बाग अंबरपेट हैदराबाद का रहने वाला है। हाउस ब्रेक करने के बाद वो उसके अरेस्ट होने के बाद उसके पास से 4.57 लाख कैश और 25 तोला गोल्ड का रिकवरी हुआ। ये
काम करने का इसका तरीका ऐसा था कि ये बिजनेस टाइम में दुकान के अंदर घुस जाता है और उसी समय प्रॉपर्टी को छिपा कर कहीं रख देता है और बाद में चालाकी से उसको लेकर गायब हो जाता है। इस केस में सीसीटीवी फुटेज के तरफ से भी मदद मिला और ये केस जो नालकंटा पुलिस स्टेशन में लिमिट में श्रीमती समुद्रा जो कि एक नर्स के रूप में काम करती हैं, उन्होंने कंप्लेन दिया था 14 मार्च को, जो एफआईआर नंबर 48/2018 है। यह क्रिमिनल 2001 से 2015 के बीच में लगभग 20 केसेस में इसका इन्वॉल्वमेंट था, जो कि मोस्टली हैदराबाद, राजकोंडा, साइबराबाद और नालगोंडा जिले में हुआ। इसके पहले एक कोदाड़ पुलिस स्टेशन के केस में इसको 3 साल का सजा भी हुआ और अभी महाकाली, नालकुंटा, चिकटपल्ली, एसआर नगर, इन सब केसेस में इसका, ये सब केस में अंडर ट्रायल भी है। तो आज अरेस्ट के बाद इसको 4th ACMM के कोर्ट नामपल्ली में प्रोड्यूस किया जाएगा और हम लोग इसके बारे में PD एक्ट भी लगाने का कोशिश कर रहे हैं। इस अच्छे काम में DCP रमेश के साथ उनके ACP नरसैया, SHO यादगिरी रेड्डी, SI कोटेश्वर राव और DI सैदुलू, ये लोग बहुत अच्छा काम किए अपनी टीम मेंबर के साथ और हमारे तरफ से इन सबको हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस। इस मौके पे एक, आप लोगों को पता होगा कि 2 दिन पहले एक यूरोप का एक बहुत बड़ी कंपनी है जो यूरोप और अमेरिका में सर्वे करती है, मर्सर, आप लोग इंटरनेट पर देख सकते हैं। ये मर्सर सर्वे में 4th year in a row चौथी बार लगातार हैदराबाद को देश का सबसे सेफ और सिक्योर सिटी माना गया है। तो हैदराबाद के सिटीजन और पब्लिक को हम लोग के तरफ से बधाई कि सब कुछ जो भी हुआ है उनकी उनके कॉपरेशन से, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन और कम्युनिटी इनिशिएटिव से। और इसमें CCTV कैमरा, नेनू सैतम और इस तरह के जो इनिशिएटिव है, इससे काफ़ी मदद मिला है और मैं उम्मीद करता हूं कि आगे के समय में हम लोग इससे भी बेहतर सर्विस हैदराबाद के लोगों को देंगे। RTA अहदेदारों की जानिब से खानगी ट्रैवल्स की बसों की अचानक तनखी की गई। तफसीलात के मुताबिक बेंगलुरु से हैदराबाद आ रही बसों की तेंडुपल्ली और गगन पहाड़ के पास तनखी करते हुए इन खानगी ट्रैवल्स की बसों के दस्तावेजात और RTA रूल्स की पाबंदी करने का जायज़ा लिया गया। RTA अहदेदारों ने जुमला 100 खानगी ट्रैवल्स बसों की तनखी की, जिसमें 30 बसों के खिलाफ कार्रवाई की गई जो कि RTA रूल्स की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हुए थे। वाज रहे कि RTA रूल्स में बसों के सही दस्तावेजात होना और हर एक बस में 2 ड्राइवर्स की मौजूदगी ज़रूरी है। मियापुर पुलिस स्टेशन हदूद के हफीजपेट ब्रिज इलाके में जुमेरात की सुबह एक लॉरी बेकाबू होकर रोड डिवाइडर से टकरा गई। इस हादसे के सबब 4 अफराद जख्मी हो गए जो कि लॉरी पर सफ़र कर रहे थे। जख्मियों को मुकामी दवाखाने में शरीक करवा दिया गया जहां वो ज़ेर इलाज है। मियापुर पुलिस ने सिलसिले में केस दर्ज किया और मसरूफ़ तहकीक़ात है।
माधवपुर पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ पत्रकार इलाके के मैक्सिक्यूज हॉस्पिटल से मुतसिल आतिजदगी का वाक़ा पेश आया, जिसमें 70 झोपड़ियाँ जलकर खाकस्तर हो गईं। इत्तला मिलते ही चार फायर ब्रिगेड ने मुकामे वाक़े पर पहुंचकर काफ़ी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया और राहत और बचाव कार्य के कामों में माधवपुर पुलिस ने भी हिस्सा लिया, जबकि इस वाक़े में कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। इनकम टैक्स टावर ऑफिस वाक़े एसी गार्ड मासा टैंक में कल शाम 7:30 to 8 के दरमियान अचानक धुआं उठने लगा। इत्तला मिलते ही दो फायर इंजनों ने मुकामे वाक़े पर पहुंचकर आग बुझा दी। शुबा किया जा रहा है कि किसी ने सिगरेट नोशी के बाद जलता हुआ सिगरेट वहां फेंक दिया होगा, जिसके नतीजे में ये वाक़ा पेश आया है। मुतालिका पुलिस ने सिलसिले में केस दर्ज किया है। रफी भाई मां साहब टैंक पे हूँ, एक मिनट में आ रहा हूँ। आ रहा हूँ रफी भाई, मां साहब टैंक। सिटी कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने जीएचएमसी कमिश्नर बी जनार्दन रेड्डी और दीगर अहदेदारों के हमरा सिराम नवमी के मौके पर निकाले जाने वाले जुलूस के रास्तों पर किए जाने वाले इंतजाम का जायजा लिया। सिराम नवमी के मौके पर सीताराम बाग से जुलूस का आगाज होगा, जो बेगम बाजार सिद्धि अंबर बाजार से होते हुए कोठी पहुंचेगा। इस मौके पर मुख्तलिफ महकमे जात के आला अहदेदार, जिसमें DCP वेस्ट जोन वेंकटेश्वर राव, DCP ट्रैफिक के बाबू राव और जुलूस के ऑर्गेनाइजर्स के अलावा मसाजिद कमेटियों के जिम्मेदारान भी मौजूद थे। इसमें एक जो मर्यादा का आज हम लोग एनिवर्सरी मना रहे हैं, इसके तहत आगे बढ़े तो हमारे डिपार्टमेंट के तरफ से आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद, और हमारे DCP वेस्ट जोन साहब और DCP ईस्ट रमेश साहब, ये दोनों मिलकर बहुत मेहनत किए हैं। हमारे पूरे डिपार्टमेंट के जितने ऑफिसर हैं, ये सब आपके, हम लोग सब मिलकर वी आर एट योर सर्विस, और हमारे लिए, हमारे पूरे डिपार्टमेंट के लिए इससे ज़्यादा और खुशी की बात क्या हो सकती है कि हम लोग को ऐसा मौका मिला कि श्री राम नवमी शोभा यात्रा में हम लोग आपके साथ हैं, आपके शरीक हैं, और मिलकर हम लोग सब कुछ यह शोभा यात्रा का कि गरिमा को बनाकर रखें और इसकी गरिमा को और ऊपर ले जाएं। तो हमारे तरफ से एक बार फिर से ऑर्गेनाइजर्स को खास करके और जो भी लोग यहां उपस्थित हैं, जिसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसमें लगे हुए हैं, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। तेलंगाना असम्बली के बजट इजलास में वक्फे सवालात के दौरान मजलिसी अराकीन असम्बली अहमद बलाला और जाफर हुसैन मिराज के अलावा दीगर अराकीन असम्बली के पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए वजीर इमारत व शुआरा टी नागेश्वर राव ने बताया कि शहर हैदराबाद के अराकीन असम्बली के लिए MLA कैंप ऑफिस ओल्ड MLA क्वार्टर में आलिशान तौर पर क्वार्टर्स तामीर किए जाएंगे। इसके अलावा वजीर आला के चंद्रशेखर राव रियासत भर के अराकीन असम्बली के लिए उनके हलकों में MLA कैंप ऑफिस तामीर करने की हिदायत जारी कर चुके हैं, जिसके तामीरी काम भी जारी हैं। तेलंगाना असम्बली के बजट इजलास में वक्फे सवालात के दौरान मजलिसी अराकीन असम्बली अहमद बलाला और जाफर हुसैन मिराज के अलावा दीगर अराकीन असम्बली के पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए वजीर इमारात व शुआरा टी नागेश्वर राव ने बताया कि शहर हैदराबाद के अराकीन असम्बली के लिए MLA कैंप ऑफिस ओल्ड MLA क्वार्टर में असली सहूलतों से लैस दफातर तामीर किए जाएंगे, जिसके लिए स्पीकर की इजाज़त हासिल की जाएगी। उन्होंने बताया कि इसके अलावा रियासत भर में अराकीन असम्बली के हलके में MLA कैंप ऑफिस बनाने की वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने हिदायत जारी की है, और कई हलके जात में इसके लिए तामीरी काम भी जारी हैं।
قبل ازیں مجلسی رکن اسمبلی احمد بلالہ نے ان کے حلقے اسمبلی ملک پیٹ اکبر باغ میں 2 ایکڑ اراضی پر کیمپ آفس اور اسپورٹس اتھارٹی اور جی ایچ ایم سی کا آفس قائم کرنے کے سلسلے میں نمائندگی کی، جبکہ ایک اور رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے شہر کے اراکین اسمبلی کے لیے اولڈ ایم ایل اے کوارٹر میں ایم ایل اے کیمپ آفس بنانے کے لیے نمائندگی کی تھی۔ کی نالج میں لانا چاہوں گا کہ میں اور ایم پی صاحب مل کر ان کے ساتھ اکبر باغ چورستے کے اوپر 2 ایکڑ آف لینڈ دیکھے، تو وہ لینڈ کے اوپر ہم نے اسپورٹس کامپلیکس کا اور جی ایچ ایم سی سرکل آفس کا اور وہیں پر بھی کیمپ آفس کے لیے بھی وہیں پر جگہ نکال کے کیمپ آفس بھی بنا سکتے ہیں۔ تو میں آپ کے ذریعے منسٹر صاحب سے کہوں گا کہ اس کو امیڈیٹلی پرسو کر کے اگر سے کرائے تو ایریا کے لیے نہ صرف جی ایچ ایم سی کی آفس کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ساؤتھ زون کا آفس جا کر بلہ گڑے کے اندر نیا آفس بن رہا ہے ساؤتھ زون کا، تو ملک پیٹ کے عوام کے لیے وہ کافی دور ہو جاتا، تو ملک پیٹ کا سرکل آفس بھی بن جاتا، کیمپ آفس بھی بن۔ کنسٹرکشن نہیں ہو رہا سر، لاسٹ ٹائم یہ کوسچن آیا تھا تب کہا گیا تھا کہ اولڈ ایم ایل اے کوارٹرز کے اندر تمام سٹی ایم ایل اے کے کیمپ آفس وہاں پر بنائیں گے، تو میں آپ کے ذریعے حکومت سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، وہاں پر تو ریڈی میڈ بلڈنگ ہے، تو یہ کیمپ آفس کب ہینڈ اوور کریں گے یا نہیں، تو کیا کانسٹنسی کے اندر کیمپ آفس بنا کر دیں گے سٹی ایم ایل ایس کو، یہ بتانا چاہیے، بہت بہت شکریہ۔ وڑکی کیمپ آفس تو سہا ریسیڈنسی ఉండాలనే ఉద్దేశం తోటి ఆనాడ్ ఎస్టిమేట్స్ తో కోటి రూపాయల తోటి డిజైన్ చేసి సభ్యుల యొక్క అనుమతి తోటి ప్రారంభించాం అధ్యక్ష। ఎక్కడైనా సరే కాంపౌండ్ వాల్స్ కానీ ఫెసిలిటీస్ కానీ తక్కువ ఉంటే వాళ్ళ ఫండ్స్ లోంచి పెట్టుకోవడానికి అభ్యంతరం లేదని చెప్పి గౌరవ సభ్యులకి మనం చేస్తున్నా। వెంకట్రావు గారు చెప్పినట్లుగా లెస్ అమౌంట్ను కూడా ఖర్చు పెట్టుకునేదానికి పర్మిషన్ ఇస్తామని చెప్పి కూడా గౌరవ సభ్యులకి మనం చేస్తున్నా। ఇంకొక 10-11 మాత్రం స్థలాలు ఇంకా నిర్ణయించలేదు అధ్యక్ష, గౌరవ సభ్యులు ఆ 10-11 మంది కూడా మీకు లెటర్ రాస్తాను, మా కలెక్టర్స్ తోటి కూడా మాట్లాడాము, కొంతమంది హెడ్ క్వార్టర్లో కాకుండా ఉండాలని, కొంతమంది హెడ్ క్వార్టర్లో వద్దని, ఈ రకమైనటువంటి సమస్య ఉంది। ముఖ్యమంత్రి గారి ఆదేశం ప్రకారంగా అన్నీ ఇప్పుడు ఉన్నటువంటి ఎగ్జిస్టింగ్ హెడ్ క్వార్టర్స్లోనే నిర్మాణం చేయమని చెప్పి ముఖ్యమంత్రి గారు ఆదేశం ఇచ్చారు, అన్నీ కూడా పెద్ద ఎత్తున పనులు జరుగుతున్నాయి అధ్యక్ష, ముమ్మరంగా పూర్తవుతున్నాయి, ఇప్పటికే 50 దాకా పూర్తయి వచ్చినాయి, ఇంకొక మిగతా 50 కూడా 2-3 నెలల్లో పూర్తవుతాయి అధ్యక్ష, 10-11 మాత్రం పూర్తి కావాల్సినటువంటి అవసరం ఉంది। ఆ స్థలాలు ఆ ఎమ్మెల్యేలు గౌరవంగా ఇంట్రెస్ట్ తీసుకొని ఫైనల్ చేస్తే వెంటనే వాటిని కూడా మొదలుపెట్టించి కంప్లీట్ చేస్తాం। సిటీ ఎమ్మెల్యేలకు మాత్రం మీరు చూశారు అధ్యక్ష, ఎమ్మెల్యే క్వార్టర్స్ పూర్తయినాయి, మీ యొక్క ఆదేశానుసారం వాటిని కూడా త్వరలోనే గౌరవ సభ్యులకి ఇవ్వడానికి ప్రభుత్వం సిద్ధంగా ఉంది। 120 బ్లాకుల్లో మనం పూర్తి చేసుకున్నాం, మీరు కూడా మనం సందర్శించడం జరిగింది, ఆ పనులు పూర్తయినాయి అధ్యక్ష, ముఖ్యమంత్రి గారి యొక్క సమయం తీసుకొని మీరు మండల చైర్మన్ గారు వాటిని ఓపెన్ చేస్తే 120 మందికి కూడా హైదరాబాద్లో ఏ క్లాస్ ఎమ్మెల్యే క్వార్టర్స్ కూడా తయారై ఉన్నాయి, వాటిని కూడా ఇవ్వడానికి ప్రభుత్వం సిద్ధంగా ఉంది। وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اپنی اور پارٹی کی جانب سے سلطان ہند حضرت خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ علیہ کے عرس شریف کے موقع پر غلاف روانہ کیا۔ اس موقع پر نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم، ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین اور دیگر بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ حضرت خواجہ غریب النواز رحمۃ اللہ علیہ کا عرس شریف 5 رجب 24 مارچ کی رات سے آغاز ہوتے ہوئے 6 رجب 25 مارچ کو خل کی تقریب کے ساتھ اختتام کو پہنچتا ہے، جس میں ملک اور دنیا بھر کے ممالک سے لاکھوں کی تعداد میں عقیدت مند شرکت کرتے ہیں۔ سری چیتنیا کالج ملکاجگری کے طلبہ کاپرا سرکل ای سی آئی ایل چوراہے کے پاس بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کی جانب سے تعطیلات دینے کے باوجود کالج کو جاری رکھنے کے خلاف دھرنا منظم کرتے ہوئے نعرے بازی کی۔ اس دھرنے میں اے آئی ایس ایف اور اے آئی وائی ایف کے طلبہ اور کارکنوں نے بھی حصہ لیا۔ రద్దు చేయాలి శ్రీ చంద్రనారాయణ విద్యా సంస్థలను వాటలే, రద్దు చేయాలి రద్దు చేయాలి రద్దు చేయాలి నారాయణ శ్రీ చంద్ర విద్యా సంస్థలను వాటలే, రద్దు చేయాలి రద్దు చేయాలి।
کمیونٹی پولیسنگ پروگرام کے تحت جمعرات کو رچہ کنڈہ پولیس اسٹیشن حدود میں واقع نارائن پور منڈل بھونگیر یادادری ضلع میں کمشنر پولیس رچہ کنڈہ مہیش بھاگوت نے رکشک باٹا پروگرام کا افتتاح انجام دیا۔ اس پروگرام میں ڈی سی پی بھونگیر یادادری، ڈی سی پی ایل بی نگر کے علاوہ آر ڈی او چوٹ اپل، سرپنچ گرام پنچایت اور دیگر عہدیداروں نے شرکت کی۔ کمشنر پولیس نے تانڈے کی عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان کے تانڈے رچہ کنڈہ پولیس اسٹیشن کے تحت آتے ہیں، جہاں کے 20 افراد کو پولیس ٹریننگ دی گئی ہے اور یہاں بی ایس این ایل ٹاور بھی نصب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہیلتھ کیمپ بھی منعقد کیے گئے، جبکہ بچوں میں نوٹ بکس وغیرہ بھی تقسیم کیے گئے۔ انہوں نے تانڈے کی عوام سے کہا کہ وہ شراب نوشی اور چائلڈ میرجز سے دور رہیں۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، ٹی آر ایس حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے، نائب وزیراعلی محمد محمود علی کا اسمبلی میں خطاب۔ اسمبلی اجلاس میں مجلسی اراکین اسمبلی نے غریب خاندانوں کو ڈبل بیڈ روم، پرائمری ہیلتھ سینٹرز اور غیر ضروری ٹرافک چالانات کو بند کرنے کے سلسلے میں کی نمائندگی۔ چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ اور پرانا شہر میں مختلف ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے نائب وزیراعلی نے مجلسی اراکین اسمبلی بشمول اکبر الدین اویسی کے ہمراہ کیا دورہ۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے نام پلی پولیس اسٹیشن کا کیا اچانک معائنہ، علاقے کے روڈی شیٹرز سے متعلق مقامی مکینوں سے تفصیلات حاصل کیں۔ نلہ کنٹہ پولیس نے خفل شکنی کی واردات میں ملوث 43 سالہ ملزم کو کیا گرفتار، 25 تولے طلائی زیورات کے علاوہ نقد رقم بھی کی گئی برآمد۔ آر ٹی اے عہدیداروں کی جانب سے خانگی بسوں کے دستاویزات کی گئی تنخیم، مناسب دستاویزات نہ ہونے پر 30 خانگی بس مالکین کے خلاف کی گئی کاروائی۔ ناظرین، روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔